मंदिर के पीछे वाली क्यारियों में फूल लगाने का आज हमारा डे 2। तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि कल हमारे फरुए के साथ बहुत बुरा हुआ था। हमारा फरुआ पूरी तरह से टूट चुका था। तो आज के इस वाले ब्लॉग में हम लोग अपने फरुए को पूरी तरह से जोड़ेंगे। पहले हमने पूरा नाप लेने के बाद हमने इसको बीच से काट दिया। लकड़ी को बीच से काटने के बाद हमने उसको अच्छी तरह से छील लिया। छीलने के बाद हमने फरुए में जैसे फिट किया तो वो अच्छे से फिट नहीं आ रहा था। फिर हमने दूसरी लकड़ी को ही बीच में से चीर के उसे फरुए के साइड में हमने लगा दिया। तो अभी क्या हमारा फरुआ जुड़ा या नहीं जुड़ा उसको जानने के लिए देखिए।